तू अपनी खूबियां ढूंढ, क्योंकि खामियां निकालने के लिए तो लोग हैं ना। अगर रखना है कदम तो आगे रख, क्योंकि पीछे खींचने के लिए तो लोग हैं ना। सपने देखने तो ऊंचे दे, क्योंकि नीचा दिखाने के लिए तो लोग हैं ना। और अगर प्यार करना है तो अपने आप से और परमात्मा से कर, क्योंकि नफरत करने के लिए तो लोग हैं ना। हमें फोकस अच्छाई पे करना है।